أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وكذلك يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. حاضرین جمعہ اور خواتین اسلام، اللہ کی مہربانی سے، اس کے فضل و کرم سے ہم لوگوں نے عید قربان امن و شانتی کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ منائی. تین عیدوں کے بعد اللہ نے اجتماعی طور پر عید منانے کی ہم کو توفیق بھی دی اور آسانی بھی پیدا کی، اللہ کا شکر ہے. قربانی ایک بہت بڑی عبادت ہے، اگرچہ کہ فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے، سنت موقعہ ہے، لیکن ہے ایک بڑی عبادت. کتنی چیزوں کو یاد دلاتی ہے. ایک بات تو یہ کہ جیسے اس سے میں نے پہلے کہا، آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کی یاد دلاتی ہم کو. ایک آدمی تو کچرا وچرا لا کے، سمجھیے کہ جو غلہ تھا وہ اللہ کے دربار میں پیش کیا. دوسرا جو آدمی تھا حابیل، جس کو کہتے ہیں بہترین دمبا، لا کے اللہ کے دربار میں پیش کیا. جب یہ واقعہ پڑھتے ہیں سنتے ہیں، آج بھی ایسا ہے کیا؟ ہے، بہت سارے لوگ ایسے ہی کرتے ہیں. قربانی تو کرتے ہیں، شرط کیا ہے قربانی کے جانور کی، وہ سب کچھ نہیں معلوم. سستا کہاں ملے گا، عیب دار بھی ہو تو کہاں ملے گا. ایک تو بیچنے والا دھوکہ دیتا ہے اور خریدنے والا اللہ کو دھوکہ دیتا ہے. جانور خریدتے ہیں تو کچھ دیکھتے وقت نہیں، سستا ہے کیا، عیب چھپا کر بھی مسئلہ پوچھتے ہیں. ایسا ایک جانور خریدا، میں ایسا ہے ویسا ہے، یہ اللہ کے دربار میں قربانی اس کی ہوتی کیا؟ وہ نہیں کہتے اللہ قبول کرتا کیا، یہ گویا اللہ کو دھوکہ دیتے اور بیچنے والا خریدنے والے کو دھوکہ دیتے. جیسا آدم علیہ السلام کا بیٹا، یہی کیا کیسا، کیا قربانی ایک بوجھ ہے. لیکن دوسرے نے کہا بھی قربانی اللہ کے دربار میں پیش کرتے ہیں، صاف ستھرا، اچھا، موٹا، تازہ، قیمتی. اب وہ قیمتی زمانے میں کیا ہوگا، یہ دینا چاہیے نا. ویسے کتنی خوشی کے ساتھ دیا، وہ بوجھ نہیں سمجھا. البتہ جو قتل کرنے والا بیٹا تھا اس کو بوجھ سمجھا. ہمارے یہاں بھی بہت سارے لوگ رہتے ہیں، پیسہ ہے قربانی جا کے کر دو، ان کو دے دیا، ان کو دے دیا، ان کو دے دیا، جا کر دو جی. قربانی سوچیے ہم اللہ کے دربار میں پیش کرتے ہیں، ہم جا کے دیں. چھوٹی سی مثال،
वो जायज़ नहीं है, वो जो करने का काम है, फिर भी हम बोलते हैं शादी का रुखा। आप जा कर दिए तो अच्छा मैं आता हूँ, किसी के जरिए भेज दिए, आया नहीं बुला नहीं, भेज दिया, नहीं जाएंगे उसके शादी को। रुखा देना बुलाना वो मैं नहीं कहता जायज़ है अच्छा है नहीं, लेकिन आदमी कैसे सोचता है, हम ले जा कर दिए तो उसकी एक इज्जत है। वैसे ही कुर्बानी का भी मसला है, दे दिया पैसा किसी को भी, जाओ जो कुर्बानी करो, वो बकरा काटता के बकरी काटता के ऊँट काटता के कुछ भी नहीं, हाँ करके आ गया बहुत ठीक है, क्या नहीं किया वो भी मालूम है, पैसा दे के समझ गए पर हमारी कुर्बानी हो जाती, ये होता नहीं। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको ये हुक्म दिया, अपने हाथ से काटो, खुद काटो, नहीं उतनी ताकत है, सामने खड़े होकर देखो ये हमारा जानवर है, इसको हम अल्लाह के दरबार में पेश करते हैं। कबूल है की दुआ, अल्लाहुम्मा तकब्बल हो मिन्नी व मिन अहली, अल्लाह इस कुर्बानी को मेरी तरफ से भी और मेरे घर वालों की तरफ से कबूल कर ले अल्लाह, जब रहेगा वहाँ करेगा। अब इस कुर्बानी के शौक़ में कितने लोग हैं फारिग में रहने वाले, पैसे भेजते, हालांकि वहाँ कुर्बानी का उनको कोई मौका नहीं है, काट नहीं सकते, जानवर कभी मिलते कभी नहीं मिलते, काटने का तो उनको मौका नहीं, लेकिन खुशी उनको इतनी रहती है कुर्बानी देना चाहिए, यहाँ भेज के मोतबर लोगों के पास पैसा भेज के कुर्बानी करते हैं। तो जब यह कुर्बानी का आता है तो ये दोनों बेटे याद आते, देखो एक आदमी तो बोझ समझ के अल्लाह के दरबार में पेश किया, दूसरा बेटा खुशी के साथ बेहतरीन चीज़ अल्लाह के दरबार में पेश किया, उसकी कुर्बानी कबूल हुई और दूसरे की कुर्बानी कबूल नहीं हुई, ये वाकया हमको याद आता है। वैसा ही हम लोगों की कुर्बानी वैसी थी क्या कि अल्लाह कबूल करेगा क्या, नेकी करने के बाद सोचना भी चाहिए हमारी इबादत कबूल हुई होगी क्या, रमज़ान के रोज़े रखते हैं तो सोचते हैं, और 6 महीने तक सलफ़ सालीन दुआ करते हैं अल्लाह हमारे रोज़ों को कबूल फरमा ले, अल्लाह हमारी नमाज़ों को कबूल फरमा ले, ऐसा लिखते हैं लोग के सलफ ऐसा 6 महीने तक अल्लाह कबूल कर ले अल्लाह, अल्लाह कबूल कर ले अल्लाह, ऐसे दुआ करते हैं। बाकी 5 महीने अल्लाह रमज़ान आने वाला है रमज़ान तक ज़िंदगी दे अल्लाह, ऐसी दुआ करते। तो एक मोमिन कोई भी इबादत करते अल्लाह तो कबूल कर ले अल्लाह, आते नमाज पढ़ते बस भागे, ना दिल इधर लगा ना कहीं और लगा, बस व्यापार में लगा कारोबार में लगा किसी और चीज़ में लगा, हमारी नमाज़ कबूल होगी क्या, अल्लाह से दुआ किए कि अल्लाह नमाज नमाज़ कबूल कर ले अल्लाह, नहीं इबादत का शौक़ नहीं रहता है, इबादत को एक बोझ समझ के करते हैं, क्या भाई ये ड्यूटी पढ़ना पड़ता, ऐसे भी कुछ लोग होंगे खुसूसन जो लोग के दीन का शौक़ नहीं है उनके अंदर, उनका मिजाज दीनी नहीं है, ऐसे लोग इबादत एक ज़रा बददिली से करते, शौक से नहीं करते, खुशी से नहीं करते। उनकी मिसाल कुरान ने दिया मुनाफिकीन की, वैदा कामो इल्ला सलाती कामो कुसाला युराउन अन्नासा वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला। ये मुनाफिकीन नमाज पढ़ तो सुस्ती से आते, कामो इल्ला सलाती कामो कुसाला युराउन अन्नास, नहीं पढ़े तो क्या बोलेंगे लोग, मोहल्ले वाले क्या बोलेंगे, लोगों के दिखावे के लिए। कुर्बानी में भी ऐसा होता है, कुर्बानी नहीं करे तो बोलते क्या बकील है जी क्या कंजूस है, जानते दे डालो भाई। देखो ऐसा है ना, अबू अय्यूब अंसारी के हदीस में वैसे ही ना है, एक घर की तरफ से एक बकरा, अब एक बकरा हम लोग करते हैं तो लोग समझते हैं बकील है कंजूस है, ऐसा समझते हैं। तो मुनाफिक की 2 सिफत बयान की गई, और तीसरी क्या है, वलायत कुरून अल्लाह इल्ला कलीला, कब छुट्टी मिलेगी, छोटी नमाज पढ़ना, छोटी नमाज पढ़ना, इजा जा नसरुल्ला इन्ना तो इन्ना कल कौतर कुल्लाहत इंसान, छोटी छोटी सूरत पर जल्दी भागने के लिए, ऐसे नहीं होना चाहिए, कोई मजबूरी है किसी की जान बचाना है कुछ भी है
आदमी जल्दी जाए, मगर सादे औकात में रहना चाहिए मस्जिद में। हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला का ताल्लुक से आता है, सबसे पहले मस्जिद को आते थे। फ़र्ज़ कीजिए 4:30 बजे या 4:40 को अजान है, समझिए फजर की, 4:40 में तो 4:30 को आ गए मस्जिद। निकलने में सबसे आखिर में उन्होंने निकलते, मस्जिद में बैठे सुकून इत्मीनान खुशी, अल्लाह से बात कर रहे हैं, अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, जब ही ना फ़ायदा होगा। तो देखिए ऐसी है इबादत, कौन सी भी हो शौक़ से करते हैं तो उसका फ़ायदा होता है, अल्लाह उसको कबूल करता है। बहुत समझ के कोई इबादत करता है तो अल्लाह ताला उसको कबूल नहीं करता। तो मैंने कहा कि मुनाफिकीन की 3 मिसालें बयान की गई, वो क्या, इदा कामो इला सलाती कामो को सला, सुस्ती से आते, बहुत समझ के आते। फिर उसके बाद युरा उन नास, लोगों के दिखावे के लिए नमाज पढ़ते, अरायतल देव का दिब बिद्दीन के अंदर भी यह बात कही गई, वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला, जल्दी जल्दी पढ़ के जाते। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुनाफिक की मिसाल ऐसी है, असर की नमाज मसलन, अब पढ़ेंगे अब पढ़ेंगे अब पढ़ेंगे, यहाँ तक के सूरज ग़ुरूब होने के करीब होता है, जाके 4 ठोंग मारता है, 4 रकात पढ़ता नहीं, ठोंग मारता है, जैसे मुर्गा कौवा ठोंग मार के चलते हैं। ये उनकी मिसाल है, आखिरी वक्त में आके पढ़ के फ़ौरन भागेंगे। बहुत सारे लोग आज भी ऐसे होंगे, असर की नमाज पढ़ते नहीं किसी वजह से, मगरिब भी असर भी जाकर पढ़ लेंगे, अजान को 10 मिनट थे मगरिब की, आएंगे जल्दी जल्दी वज़ू करके असर पढ़ लेंगे, फिर उसके बाद मगरिब पढ़कर जाएंगे, दो नमाज मिला मिला कर पढ़ने की कोशिश करेंगे। ऐसे भी है कितने मुसलमान सुहर असर या असर मगरिब और इसी तरह ईशा, कुछ लोग मगरिब ईशा मिला देते, नहीं ऐसे नहीं करना चाहिए ना। इन्ना सलाता काना तालिब मिलना किताब मौकोता, वक्त पर नमाज पढ़ना, अगर वक्त पर नमाज में नहीं पढ़ते काहली सुस्ती से तो फिर वैसी नमाज कबूल नहीं करता। एक तो मैंने कहा कि कुर्बानी कितनी तारीख हमको याद आती है सब करते वक्त, दूसरा हम ये देखते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को ज़िबह करने के लिए दामादा ज़िबह करने के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम तैयार हो गए, बेटे से भी कहा कितना बड़ा फरमा बरदार बेटा, यहाँ पर फल माँ तो उमर सत्यजिदुन इंशा अल्लाह हो मिनसाबरीन, अल्लाह अब्बा जान फौरन कीजिए मैं सब्र करूँगा ना। ऐसे सआदतमंद बच्चे थे कि सब बाप जो बोले फौरन हाजिर तैयार अल्लाह के वास्ते, दूसरे किसी वास्ते नहीं। आज हमारे बच्चे कितने होंगे जो ऐसे होंगे, नमाज को जा बोले तो नहीं जाएगा, कुरान पढ़ने मकतब को जाओ नहीं जाएगा, मकतब सब रहते हैं कितने बच्चे पढ़ सकते हैं लेकिन आते नहीं पढ़ते नहीं, बाप की बात नहीं माँ की बात नहीं मानते, अल्लाह अकबर कैसा है। तो ये भी याद आती कि साहब दीन की हिफाजत के लिए हम जान भी दे देंगे, दीन की हिफाजत के लिए हम जान दे देंगे। ये समझिए कि आप जब कुर्बानी करते हैं आपके दिल में जज्बा होना चाहिए दीन की हिफाजत के लिए, मैं भी मेरे घर वाले भी तैयार हैं, जान देने के लिए तैयार हैं। अब ये आदमी टाइम देने के लिए तैयार नहीं है, नमाज पढ़ने के लिए तैयार नहीं, वो क्या जान देगा, कुछ नहीं, रोज़ा हो नमाज हो कुछ भी हो तैयार नहीं, बड़ी मुश्किल से आते और जल्दी जल्दी करके चले जाते। खैर वैसे भी कोई अल्लाह के बंदे 5 वक्त पढ़ते हैं, उनको भी अल्लाह ताला तौफीक देगा, वो भी इंशाअल्लाह अल्लाह के उनकी नमाज़ें कबूल होंगी। लेकिन कितने हमारे भाई ऐसे हैं कुछ भी ख्याल नहीं उनको, कुर्बानी का मान मतलब समझ गए गोश्त खाना, हाँ अल्लाह के रसूल ने फरमाया अय्याम तशरीक अय्याम मिन अलिया अय्याम अक्लिन वशुरबिन वज़िक्रिल्लाह, ये जो दिन हैं खाने पीने के हैं जी,
और अल्लाह को याद करने के हैं। तीन दिन, 11, 12, 13। अल्लाह ने कहा वज़कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मअदूदात, वज़कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मालूमात। इन दिनों में अल्लाह को खूब याद करो। आप देखते हैं याद करने वाले हैं नहीं, बहुत कम लोग होंगे। उठते बैठते चलते फिरते अल्लाह को याद करते रहना, पढ़ते रहना, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अकबर वलिल्लाहिल हम्द। आप पढ़ते रहना, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ते रहना। लोगों ने उसके लिए आसान कर दिया, हर रोज़ नमाज के बाद एक मतलब पढ़ लो, हो गया। पढ़ते रहना जी, असर की नमाज ख़त्म होने तक पढ़ते रहना, कुर्बानी भी तब तक दे सकते। ये तीन दिन ईद उल अज़हा के बाद पढ़ते थे, कहाँ पढ़ते लोग, वहाँ भी वही हाल है जो हाजी लोग जाते हैं, जिक्र अज़कार कम करते, जल्द से जल्द जाके कंकरी मार दें, जल्द से जल्द कुर्बानी दे दें। कुर्बानी क्या है, दम देना है, जल्द से जल्द जाके तवाफ करके आ जाए। अल्लाह नहीं जी, शौक़ की बात होनी चाहिए, कैसे आप जल्दी करते हैं। अल्लाह इबादत में जल्दी करना चाहिए, तो ये तो नहीं करते। बहुत सारे लोगों का ऐसे ही मामला है। अल्लाह ने कहा पूरे मुसलमान बनो जी, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदख़ुलू फ़ी सिल्मी काफ़ा, मुकम्मल मुसलमान बनो, नमाज में, रोज़े में, कुर्बानी में, ज़कात में, हज में, पूरी अपने आप को मुसलमान बनाओ। तो अल्लाह ने कहा लन यनालल्लाह लुहुमहा वला दिमाहा, अल्लाह ताला को खून भी नहीं पहुंचता, जानवर भी नहीं पहुंचता। अरब के लोग क्या करते थे, मक्के के लोग, ये जब कुर्बानी का मौका आता, काट के ऊँट लिया ना, वहाँ तो ऊँट मिलते थे, बकरी और गाय, गाय तो मिलते भी नहीं थे समझे, बहुत कम बकरियाँ, ला के बड़ा बड़ा गोश्त लगाते काबे लटका के, ये मेरी कुर्बानी है, ये मेरी कुर्बानी है, एक तरह से फ़ख्र करते थे। वैसे बाज़ लोग होंगे, क्या बेहतरीन बकरा ख़रीदा मैं, 20 किलो निकला, 18 किलो निकला, खुला निकला, अच्छे से अच्छा देना बहुत अच्छा है, लेकिन सबसे अच्छा समझना दूसरों की कुर्बानी से मेरी कुर्बानी अच्छी थी, ये शैतान का वसवसा है, यही गलत काम है। अल्लाह कबूल कर लिया तो बस है भाई, जो मुझसे हो सका मैंने किया। कहाँ सोचते ये सब बातें, नहीं सोचते। ये भी हमने देखा कि अल्लाह ने तो हमने कहा, अल्लाह ने हमको कहा कुलू वशरबू वला तुसरिफू, खाओ जी पियो, लेकिन फजूल खर्ची ना करो। इसके अंदर फजूल खर्ची में बात ये भी है, आदमी बहुत खाए बहुत खाए, इतना खाए कि फिर उसको हजम करने के लिए कुछ पीना पड़े, वरना तो नहीं उठ नहीं सकता, बैठ नहीं सकता। जैसे रमज़ान के दिनों में इफ्तार करके गले तक खा के चले आते हैं ना, वैसे खाना चाहिए, लेकिन इतना मत खाओ कि उतना बैठना मुश्किल हो जाए, और इसी तरह इतना मशगूल ना हो जाओ कुर्बानी में, जहर भी चट असर भी चट, क्या भाई, अरे वो कुर्बानी किया जी, वो भेजना था, गोश्त काटना था, वहाँ वहाँ तकसीम करना था, उसके वास्ते नमाज छोड़ दोगे। नमाज कितनी मिनट की, 10 मिनट में नमाज पढ़ के घर को जाते। बहुत सारे लोग ऐसी, कुछ भी मौका आए तो पहले नमाज छोड़ेंगे, फिर पढ़ते नहीं, पढ़ते अल्लाह को मालूम, पढ़ते होंगे ऐसी उस रजन है। देखो इसराफ ना करो, अल्लाह ने कहा ना, कितने लोग ऐसे होते हैं लाला के फेंकते रहते हैं, कोई खाना फेंक रहा है, कोई गोश्त फेंक रहा है, कोई और चीज़ फेंक रहा है, गलियां सब गंदी हो जाती हैं, बदबू हो जाती, नहीं करना चाहिए ये सब। ये सारी बातों का हमको ख्याल करना चाहिए। तो अल्लाह ने कहा तुम्हारे दिल में अल्लाह का एहतराम कितना है, अल्लाह का डर कितना है, अल्लाह की बातों का कितना ख्याल है, ये देखता अल्लाह। काटे से क्या चले जाता क्या, आदम अली इस्लाम के ज़माने में जो दो बातों, दो बेटों की बात बोला, आसमान से आग आती थी, अजीब मामला, जिसकी कुर्बानी अच्छी होती उसको खाकर जलाकर चले जाती, सुभान अल्लाह।
उसी तरह हमारे नबी नबी तक मूसा अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे नबी तक भी लड़ाई होती थी ना, जिसको जिहाद बोलते हैं। दुश्मनों से जो कुछ हमको मिला, जानवर मिले, पैसा मिला, कुछ भी मिला, सब लाके बड़े मैदान में जमा कर देना। जमा करके अल्लाह से दुआ करना, अल्लाह हमारे जिहाद को कबूल फरमा, अल्लाह अल्लाह हमारे जिहाद को कबूल फरमा। आग आती वो पूरे को भस्म करके चले जाते। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह कबूल कर लिया। वो तरीक़ा था हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी, जब बद्र की लड़ाई में कामयाबी मिली तो अभी अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया था, ये जो दुश्मन से तुमको मिला है कुछ भी उसे क्या करना, कुछ भी हुक्म नहीं आया था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैदियों के ताल्लुक से भी, माल गनीमत के ताल्लुक से मशवरा किए, यह हुआ कि कैदियों को बहरहाल कत्ल ना किया जाए, उनको क़ैद किया जाए, पैसा लेकर छोड़ दिया जाए। और ये माल गनीमत उसके मुतल भी कुछ नहीं था, तो अल्लाह के रसूल और सारे सहाबा उसको तकसीम कर लिए। अल्लाह ने कहा तुमको ले हलाल है, वालम अन्नमा गनीम तुम मिन शैइन फअन्नलिल्लाहि खुमुसहु, लेकिन उसको ऐसे तकसीम करना, उससे पहले तक कबूल होने की एक अलामत थी। आग आती खा के जाते, खुश हो जाते। अब वैसा तो नहीं हमारे लिए कि कबूल हुई कि नहीं हुई, क़यामत के दिन मालूम होगा हमारी कुर्बानी कबूल हुई क्या, अल्लाह ने उसका सवाब लिखा है क्या। लिहाजा कुर्बानी एक बहुत बड़ी इबादत है, अगर चाहे फ़र्ज़ नहीं है, जैसा कि बार बार मैं बोलता हूँ फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन आदमी अगर छोटी छोटी इबादतों को छोड़ने लगता है तो बड़ी इबादतों को छोड़ देता है। इसलिए नफिल हो, सुन्नत हो, जो भी मालूम हो, जो हम कर सकते ज़रूर करना चाहिए। ये नहीं कि सिर्फ फर्ज पढ़ लिए। हमारे एक दोस्त है, बेनमाजी अरसे तक नमाज़ पढ़ने का उनको शौक़ हुआ, तो पूछ लिए कि साहब वो कितनी नमाज़ पढ़ना है, हमने बताया कि 17 रकात पढ़नी है। वो लिख कर रख लिए, फजर में 2, ज़हर में 4, असर में 4, उसके सिवा कुछ भी नहीं पढ़ते थे। कहा बोले ना ज़रूरी है, वो सब क्या भी नहीं ना। दूसरा नऊज़ुबिल्लाह, कितना सवाब है ये सुन्नत की नमाजें, हमको क़ियामत में कितना काम देंगी। फ़र्ज छोड़े हैं, फ़र्ज में कोताही है, वो सुन्नत नमाजों के ज़रिए उनको पूरा किया जाएगा, इतनी बड़ी फजीलत है। लेकिन वो एक आदमी ऐसे थे, ऐसे हमारे बहुत सारे लोग हैं, क्या फ़र्ज है उतना कर लेंगे। बहुत सारे लोग आकर फतवा कैसा पूछते हैं, धोखा देने का एक तरीक़ा वो भी है। दाढ़ी रखना सुन्नत है नहीं? हाँ भाई, अल्लाह के रसूल की सुन्नत, अम्बिया की सुन्नत ज़रूर रखना चाहिए। अच्छा, सुन्नत छोड़े तो गुना होता क्या? नहीं जी, सुन्नत छोड़े तो गुना नहीं होता, सुन्नत छोड़े करे तो अमल सवाब बहुत मिलता। तब दाढ़ी ज़रूरी नहीं, दाढ़ी मुड़ने की इजाज़त, कैसा घुमा के पूछते देखे फतवा, ये सब धोखेबाजी। दीन के अंदर इस तरह घुमा फिरा के पूछना, वैसे ये बहुत सारी बातें हमारे अंदर हैं। दीन की मोहब्बत ना हो और दीन की पर अमल करने का शौक ना हो, ये सारी बुराइयाँ पैदा होती हैं। तो अल्लाह ने कहा उदुखुलु फिसिल्म काफा, छोटी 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 बातों का तुम ख्याल करोगे तो कामिल मुसलमान बनोगे, तुमको अल्लाह की तरफ से बहुत तौफीक होगी। छोड़ते गए छोटी छोटी बातें तो बड़ी बातें भी छोड़ते जाओगे। तो अल्लाह की मेहरबानी के अल्लाह ताला ने हम पर बड़ा करम किया कि साहब हमने ये ईद इज्तिमाही तौर पर मनाई, और साहब हर तरह की हमको एक तरह से सहूलत भी हुई, कुर्बानियाँ भी हुई। जिन लोगों ने कुर्बानी नहीं की, दो तरह के लोग होते हैं, एक तो वो सस्ते, आखिर में सस्ते हो जाते जानवर तब लेकर कुर्बानी करेंगे, पैसा देखते, हरल जायज़ है सस्ता भी करने के वास्ते। बाज़ लोग ये समझते हैं कि साहब आखिर में मोल बढ़ गया, नहीं भी सकत नहीं है, मैं 8,000 रुपये रखा था, मैं समझा जानवर मिलेगा, अब तो 12-13 हज़ार बोलते हैं, नहीं है सकत। ऐसे होता है कुर्बानी हमारे पास अहले देशों के पास ईद के दिन, उसके बाद 11, 12, 13 यानी कल असर तक कुर्बानी कर सकते, तकबीर भी पढ़ते रहते हैं,
कुर्बानी भी कर सकते लिहाजा अगर किसी को तौफीक भी कुर्बानी नहीं किए थे अब भी कर सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है, सवाब देने वाला अल्लाह है। वैसे सबसे अफजल कुर्बानी जैसा कि मालूम होता है पहले दिन की कुर्बानी सबसे अफजल है, फिर दूसरे तीसरे चौथे दिन के उससे कम कम दर्जा है, अल्लाह आलम। तो लिहाजा कुर्बानी का शौक़ दिलों में पैदा हुआ, बहुत कुर्बानी की अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत सारे मुसलमानों ने अल्लाह के दरबार में अपना नजराना पेश किया, अल्लाह ने कबूल किया कि नहीं किया वो देखा जाएगा। दुआ क्या करते हैं, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, अल्लाहुम्मा मिनका व लका, अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्नी व मिन आली, कबूल कर अल्लाह, कबूल कर अल्लाह, अल्लाह तो सबसे बड़ा है, तू ही ये जानवर देने के मुझे सकत दिया, हैसियत दिया, तेरी दरबार में पेश करता हूँ अल्लाह, कबूल फरमा। अगर कोई आदमी नहीं बोला तो हो जाती बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर करके काट दिया, बाद की बातें नहीं बोला, हो जाती कुर्बानी, लेकिन बोलना चाहिए ना, अल्लाह को बताना चाहिए, अल्लाह कबूल कर ले अल्लाह, तकबल मिन्नी व मिन अली, अल्लाह के रसूल भी दुआ किए, अल्लाह के रसूल भी दुआ किए, अल्लाहुम्मा मिन्नी व मिन अहली, अल्लाह ये तरफ मेरी तरफ से भी मेरे घर वालों की तरफ से है, दुआ करना चाहिए। तो लिहाजा इसका ख्याल कीजिए। शुरू में तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले साल कहा कि कुर्बानी का गोश्त 3 दिन के बाद कोई नहीं खाना, सब दे दिए, सब दे दिए, गरीब बहुत सारे लोग मोहताज थे, गोश्त नहीं मिलता था। दूसरे साल अल्लाह के रसूल ने कहा खाओ जी, जमा करके रखो, ज़खीरा करके रखो जितने दिन चाहो। अब इसी तरह की इजाज़त हमारे लिए भी है, लेकिन जब ज़रूरतमंद हो, मोहताज हो, उनका ख्याल करना चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि बस हमारे लिए सुखा कर रखेंगे, फुला करके रखेंगे, ये सब ईसार बोलते हैं, यानि लोगों की ख्वाहिश और लोगों की ज़रूरत पूरी करना, अपनी ख्वाहिश को कंट्रोल कर लेना। وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، یہ آیت نازل ہوئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اللہ مہمان آتے تھے، اللہ کے رسول بولتے بھائی لے کر جاؤ نا، کون سی ہوٹل تھی، کھانے کا کہاں انتظام تھا، کوئی ریسٹورنٹ تو نہیں نا، آتے تو کھلانا پڑتا تھا، 10 آ گئے بھائی لے کر جاؤ بھائی ان کو کھلاؤ۔ अल्लाह के रसूल के ज़माने में घर में कुछ नहीं होता था, मेहमान आते तो अल्लाह के रसूल बीवी से पूछते कुछ है खाने, पानी है, दूसरी तीसरी चौथी 9 बीवियों की तरफ से भी जवाब आता पानी के सिवा कुछ नहीं, तो अल्लाह के रसूल बोलते भाई तुम लेकर जाओ। लेकर जाते कोई 1, 2, 3 जैसी हैसियत होती, हज़रत अबू बकर कभी 4, 5 को भी लेकर जाते थे, जो भी खाना है वही देते थे घर में। एक सहाबी लेकर गए, जाते बीवी से पूछा है कुछ खाने, एक मेहमान अल्लाह के रसूल के मेहमान को लाया हूँ, कहा कि तुम्हारा मेरा बच्चों के खाने का है, बस थोड़ा थोड़ा खाना है, कहा कि बच्चों को सुला दो, हम दोनों भी भूखे सो जाएंगे, अल्लाह के रसूल को मेहमान को खिला देंगे। खिलाए, भूख रहने के बावजूद उनकी जो ख्वाहिश थी, ज़रूरत थी, पेट भर के खिला दिए और चराग भी बुझा दिए, समझे खाते वक्त, ताकि मालूम हो कि सब ये नहीं खा रहे, ऐसा लंबा वाकया समझिए, ऐसे खिलाए। अल्लाह ने कहा وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، उनको तकलीफ़ है, उनको भूख है, उनकी तंगी है, लेकिन अपने मुसलमान भाई को तरजीह देते। तो मैं ये कह रहा था कि सब कभी ऐसा भी होता है, कितने गरीब होंगे मोहल्ले में, कभी खाए नहीं होंगे गोश्त, तो साल में 4-6 मरतबे खाते होंगे, ख्याल करना चाहिए, पूरा अपने लिए रख लें, रखने ज़रूरत है तो रख लेना चाहिए पूरा, लेकिन दूसरों को भूल कर अपना गोश्त रख लेना, दूसरों का हक रख अपने लिए रख लेना, उसका ठीक नहीं है मतलब। लिहाजा मेरे भाइयों, बकरीद आई खैर खूबी के साथ गुजरी, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, अपनी कुर्बानियाँ कबूल होने के लिए अल्लाह से बार बार दुआ करना चाहिए। जिन लोगों को हैसियत होने के बावजूद कुर्बानी नहीं किए, उसकी अहमियत को नहीं जाने, उनको भी कुर्बानी का मौका है, अभी कल तक भी है,
वो भी कुर्बानी कर लें तो इंशाल्लाह उनको भी अजर व सवाब मिलेगा, और बहुत अजर व सवाब मिलेगा, कोई मामूली इबादत नहीं है। हाजी जब जाते हैं ना, देखो सब के लिए जानवर काटना, अगर चाहे कोई कुर्बानी का जानवर नहीं होता है उसको बोलते हैं दम देना। तमत्तो जो हक हज करते उन सब के लिए ज़रूरी है कि सब बकरा काटना, या तो ऊँट में 7 आदमी, गाय में 7 आदमी, वो ज़रूरी हो, वो नहीं किए तो फिर उनका हज तमत्तो होता नहीं। और कुर्बानी करना चाहे तो करेंगे, लेकिन वो तो ज़रूरी, वो नहीं किए तो हज होता नहीं। कुर्बानी कुर्बानी इसको बोलते हैं, उसको कुर्बानी नहीं हो, वो दमे तमत्तो है, यानी तुमने उम्रा किया, हलाल हो गए, फिर हज के दिन आए तो एहराम बांधे, इतने दिन फ़ायदा उठाए ना, उसके शुक्र में वो करना, हज तमत्तो करना ज़रूरी है। तो लिहाजा देखो हाजी जाते हैं तो वहाँ भी एक तरह से अल्लाह के दरबार में नजराना पेश करते हैं, वो जो है फ़ायदा उठाना उसका देते हैं अल्लाह को। तो हमको चाहिए कि जहाँ तक हो सके छोटी छोटी सुन्नतों का ख्याल करें। ये जो 10 दिन गुजर गए और समझिए कि आज 12वां दिन हो गया, हमने कितनी इबादत की होगी, कितनी मरतबे तकबीर पढ़े होंगे, कितने मरतबे कुरान पढ़े होंगे, पाव कुरान ख़त्म करें, आधा ख़त्म करें, अल्लाह के कितने बंदे होंगे 3 मरतबे ख़त्म कर दिए होंगे ये 10 दिन के अंदर, इतनी बड़ी इबादत बेहतरीन। इसलिए कि इनका सवाब दुनिया के सारे दिनों के, साल के सारे दिनों से ज़्यादा इन 10 दिनों के सवाब थे ना, अल्लाह के बंदे ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। इनकी फजीलत मैंने पहले भी बयान कर दी थी कि जिल्ली जाने वाला इसकी फजीलत इतनी है, ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। तो मैं ये कह रहा था कि साहब इबादत अब भी मौका है, इन 2 दिनों की इबादत भी आज भी और कल भी, जुमा वैसी फजीलत का दिन है, जुलहिज्जा के दिनों में आया तो और भी फजीलत है। एक जुमा तो हमको 10 दिनों में मिला, दूसरा जुमा आज मिला है। वस्कुरुल्लाह फी अय्यामी मालूमात, अल्लाह का जिक्र खूब करो इन दिनों में, वो जुमा फिर भी आज मिला है। आज भी हमको ज़्यादा से ज़्यादा जिक्र अस्कार करते रहना चाहिए, दरूद पढ़ते रहना चाहिए, बार बार में तवज्जो दिलाता, दरूद भी एक बड़ी इबादत है, मामूली इबादत नहीं, करते नहीं कोई भी, तशहुद में पढ़ते हैं, नमाज में उतना ही, दरूद पढ़ना चाहिए बैठ के बाकायदा, आधा घंटा, पाव घंटा, एक घंटा अल्लाह के रसूल पर दरूद, 1 मरतबे दरूद पढ़े तो 10 सवाब मिलेंगे आपको, 100 मरतबे पढ़े तो 1000 सवाब हो गए आपको, दरूद भी बहुत बड़ी इबादत है। तो अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने हमको ये ईद नसीब फरमाई, और अल्लाह से दुआ भी है कि हमारी कुर्बानी अल्लाह ताला कबूल फरमाए, अगर उसके अंदर कोई नक्स था, कोई गलती थी तो अल्लाह ताला उसको माफ़ करे। जिन लोगों को हैसियत के बावजूद कुर्बानी नहीं किए उनको चाहिए कि साहब कुर्बानी दे दें, फ़र्ज़ नहीं है, फिर भी सवाब बहुत ज़्यादा है, इसका ख्याल करें ताकि आपके दिल के अंदर कुर्बानी का जज्बा पैदा हो। अल्लाह ताला हम सबको सुन्नतों पर अमल करने की भी तौफीक नसीब फरमाए, गुनाहों से दूर रखें, जो मस्जिदें खुली हैं तो अल्लाह ताला हमेशा के लिए मस्जिदों को खुली रखें, जो वबा और बीमारी फैली हुई थी कम हुई अल्लाह ताला उसको ख़त्म ही कर दे, सेहत आफियत की ज़िंदगी सबको नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हर बीमारी से, हर परेशानी से हमको भी और सारे मुसलमानों को भी और सारे लोगों को भी बचाए। अल्लाह ताला हमको हर किस्म की बेबरकती से, परेशानी से, गलत बातों से बचाए। अकुल कौली हादा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफूरुर रहीम।